Let's learn some new words which you can use in this monsoon season. Shower, हल्की बारिश जो थोड़ी देर के लिए आती है, shower. Next one, drizzle, रिमझिम बारिश, बहुत तेज नहीं है, थोड़ी थोड़ी रिमझिम बारिश, drizzle. Downpour, तेज बारिश और बूंदें भी बड़ी बड़ी होती है, downpour. Deluge, बहुत तेज बारिश जब होती है तब deluge कहा जाता है. लास्ट वन, थंडरस्टॉर्म, बहुत ज़्यादा तेज बारिश जब बिजली भी कड़कती है और तेज हवा भी चलती है. सो दीज आर सम वर्ड्स रिलेटेड टू रेन.